पुणे बंड्स संघाच्या सुवर्णमहोत्सवी वर्षानिमित्त पुणे बंड संघाचे अध्यक्ष संतोष शेट्टी यांच्या पुढाकारातून बालेवाडी क्रीडा संकुलनात आंतरराष्ट्रीय बंड्स क्रीडा महोत्सवाचे आयोजन केले होते बंड्स शेट्टी समाजाने व्यवसाय क्रीडा सांस्कृतिक व सामाजिक उपक्रमाच्या माध्यमातून आपल्या समाजाला एकत्रित ठेवण्याचे काम केले आहे केवळ तेवढेच नाही तर इतर समाजाला देखील त्यांनी वैविध्यपूर्ण उपक्रमाद्वारे आपल्या समाजाशी जोडण्याचे काम केले असे प्रतिपादन राज्याचे उच्च व तंत्रशिक्षण मंत्री चंद्रकांत पाटील यांनी व्यक्त केले संतोष शेट्टी म्हणाले भारतासह विविध देशात बंड्स समाज उद्योग व्यवसायाच्या निमित्ताने विखुरलेला आहे पुणे बंड्स संघाचे सुवर्ण महोत्सवी वर्षानिमित्त आयोजित क्रीडा महोत्सवाद्वारे या विकुरलेल्या सगळ्या बंड संघाच्या सदस्यांना एकत्र आणण्याचे काम आमच्यातर्फे करण्यात आले या निमित्ताने व्यावसायिक वैचारिक सामाजिक सांस्कृतिक देवाणघेवाण करण्याचे काम होऊ शकले नमस्ते मी संतोष शेट्टी बंड समाज म्हणजे शेट्टी समाज पुण्यात आहे जास्तीत जास्ती तुम्ही ओळखले असेल आमचे वैशाली हॉटेल वगैरे तो अध्यक्ष है हमारा ये जो समाज है समाज समाज जो समाज है हम उड़पी से मैंगलोर से या पूना मुंबई में आया पचास साल हो गया और ये जो संगठन स्थापन करके पचास साल हो गया पचास साल का पचास साल का पहले हमारा जो एल्डर्स था या गुंडूराज शेट्टी था जगन्नाथ शेट्टी वैशाली बटेल का मालक था ये सब मिलके समाज का हित दृष्टि से एक संगठन का स्थापन किया है वो संगठन एजुकेशन में और शैक्षणिक में या आरोग्य में या सांस्कृतिक इसमें बहुत अच्छा काम कर रहा था तो ऐसा ही आते आते अभी पाँच साल का पहले हमारे जैसे यंग लीडर्स जमा होके जो बंस जमा होके बानेर में एक एकड़ जगह में सिक्सटी थाउजेंड स्क्वायर फीट में हम बंटर भवन बनाया जगन्नाथ शेट्टी कल्चरल सेंटर आज बहुत फेमस है और उसमें हम अलग अलग सबको भाड़ा पे उसको रेंट आउट करते हैं ये जो ट्रस्ट का अंडर से और कुछ भाड़ा मिलता है और वो पैसा में अलग अलग सोशल वर्क हम करते हैं आज पचास साल एंड होने का तरह, जो पचास साल हो गया है नाइनटीन से तो हम आज एक अलग अलग कार्यक्रम का नियोजन किया है पहले हमने श्रीनिवास कल्याण उत्सव किया उसके बाद यक्षगान उसके बाद नाटक उसके बाद एजुकेशन के लिए 20-25 लाख रुपए दर हर वर्ष हमने देता है हॉस्पिटल में जो भी एडमिट हो गए हमारे समाज में हम या अदर समाज में भी लाख रुपए पहले देता है और उसके बाद जिसको घर नहीं है घर बांधने के लिए हम लोन के जैसा विदाउट इंटरेस्ट भी लोन देता है और अलग अलग तरह का जैसा कोरोना कालाघ में हमने 20-25 लाख रुपए हर घर में किट पहुंचाया जैसा हमारा पंडरपुर का जो यात्रा आता है वो टाइम पे हम सब सेक्टर लोगों के तरफ से खाना लगा के सोशल काम करता है और जैसा नॉलेज के बारे में या अलग अलग जो नॉलेज देने का जो काम है हमारा समझ करते हैं अभी हमारे यंगस्टर में हमारा साउथ जोन नॉर्थ जोन और वेस्ट जोन ईस्ट जोन के चार जोन है लेडीज विंग है और विथ विंग है अभी हमारा मुख्य था ये 25 तारीख को 26 तारीख जनवरी को हमारा कार्यक्रम है हम इंटरेस्ट फ्री लोन देने वाला है जो स्टूडेंट सीखेंगे कम से कम पांच लाख रुपए तक उन लोगों को इंटरेस्ट फ्री लोन देने वाला है जो जॉब में लगने के बाद वो वापस देना चाहिए ऐसा ही एक स्कूल का जागा हम टूट रहा है जो स्कूल बनाने का बात जो समाज का जो थोड़ा नीचे के लोग है गरीब है उन लोगों को फ्री एजुकेशन देने के लिए या डिस्काउंटेड एजुकेशन देने के लिए वो हम कर रहे हैं और 25 26 जनवरी को और समाज में जो अच्छे अच्छे काम किया दर साल करता है हमने दसरा का टाइम पे नौ महाराष्ट्रीय महिला जो नीचे से काम कर रहे हैं साफ सफाई रहेगा या बाकी का नर्स रहेगा उसको नवद प्रशस्ति दिया जाता है हर साल हमारा भवन में

भी समय निकल कर, समाज के लिए हमने काम कर रहे हैं जो भी हमारा प्रार्थना है सबसे हमारा समाज का कि पहले हमारा पैर से खड़ा होना चाहिए उसके बाद हर आदमी अपना दस तक का कम से कम समाज के लिए समय हो या पैसा हो या मॉरल सपोर्ट हो करना चाहिए आज चंद्रकांत दादाजी आके हमें शुभेच्छा दिया अभी 26 तारीख को अलग अलग प्रमुख लोग आ रहे हैं हमारे लोग महाराष्ट्र में पुणे में धंधा करता है होटल का बिजनेस मुख्यतः है लेकिन इधर का जगह का लोगों का साथ इधर का समाज का साथ बहुत अन्य संबंध से हम काम कर रहे हैं और हमारे होटल या इसका यशस्वी क्या है कि हम परिश्रम करते हैं हम एक हजार किलोमीटर से लंबा आया तो हम मुझ मस्ती को नहीं आया कि इधर हम सुबह से शाम तक पूरा होटल का मोरी में हो या बाकी का काम हो वो सब करके यशस्वी होटल उद्यमी हम बन गए तो आप लोग सब हमारे बंट समाज संघाच्या वतीने महाराष्ट्र आणि कर्नाटकातल्या बंट समाजाचे वेगवेगळ्या खेळाचे संघ तयार करून त्याच्या स्पर्धांचं आयोजन केलं आहे हे खरं म्हणजे खूप आनंद देणार आहे बंठ समाज म्हणजे शेट्टी समाज हा प्रामुख्याने हॉटेल इंडस्ट्रीसाठी प्रसिद्ध आहे हॉटेल इंडस्ट्री ही सकाळी सहाला ला सुरु होते रात्री एकला बंद होते त्यातून वेळ काढून त्यांनी खेळाची प्रॅक्टिस करणं त्या खेळाच्या स्पर्धा घेणं हे खूप अभिनंदनी आहे त्यांच्यातले संतोष शेट्टी आणि रौनक शेट्टी या दोघांचं मी विशेष अभिनंदन करतो की त्यांनी ही सगळी मोठ बांधली आणि सगळ्यांना एकत्र आणली खूप अभिनंदन खूप शुभेच्छा